एक छोटे से गांव में एक दयालु और सौम्य लड़की सिंड्रेला अपनी दुष्ट सौतेली माँ और सौतेली बहनों के साथ रहती थी। अपनी कठिनाइयों के बावजूद सिंड्रेला की सुंदरता और दयालुता चमक उठी। एक दिन राजकुमार का निमंत्रण आया, जिसमें पूरे राज्य की सभी युवा महिलाओं को एक भव्य गेंद में आमंत्रित किया गया था। सिंड्रेला इसमें भाग लेना चाहती थी, लेकिन उसकी सौतेली माँ और सौतेली बहनों ने उसका मजाक उड़ाया। लेकिन सिंड्रेला की परी दादी प्रकट हुई, अपनी छड़ी हिलाकर एक कद्दू को एक भव्य गाड़ी में बदल दिया। सिंड्रेला की परी दादी ने उसे एक सुंदर गेंद गाउन और एक जोड़ी नाजुक ग्लास जूते भी दिए। गेंद पर सिंड्रेला और राजकुमार एक साथ नृत्य किया, गहराई से प्यार में पड़ गए। लेकिन जब घड़ी ने आधी रात को बजाया, सिंड्रेला जल्दी से चली गई, अपने एक ग्लास जूते को पीछे छोड़ दिया। राजकुमार ने ग्लास जूता पाया और उस लड़की को ढूंढने का वादा किया जिसका पैर इसमें फिट होता है। राजकुमार ने उस लड़की को ढूंढने के लिए दूर दूर तक खोज की जिसका पैर ग्लास जूते में फिट होता है। जब राजकुमार सिंड्रेला के घर पहुंचा, उसने ग्लास जूता पहनने की कोशिश की और यह पूरी तरह से फिट हो गया। सिंड्रेला और राजकुमार ने एक सुंदर समारोह में शादी की, जिसमें दोस्तों और परिवार के सदस्यों ने भाग लिया। वे खुशी से हमेशा के लिए जिए, राज्य पर दयालुता और बुद्धिमत्ता के साथ शासन किया। सिंड्रेला एक बार फिर अपनी सख्त सौतेली माँ से बचकर भाग गई थी, लेकिन इस बार वो एक अजीब और जादुई जंगल में खो गई थी। भोलू, तेजू और गोलू उसे मिले। उन्होंने सिंड्रेला का स्वागत किया, उसे खाना दिया और कहा, यह जंगल जादू से भरा है। तेजू ने एक पुराना जादुई नक्शा दिखाया। जंगल के बीच एक पुराना महल है, जहाँ एक खजाना छिपा है, लेकिन रास्ता आसान नहीं है। एक जादुई राक्षस उनके रास्ते में आ गया। सिंड्रेला डर गई, लेकिन तेजू ने कहा, हिम्मत रखो, हम तुम्हारे साथ हैं। गोलू ने सिंड्रेला को दिया दिल बड़ा जामुन, एक जादुई फल जो थकान मिटाकर दिल को शांति देता है। ये दोस्ती का फल है, गोलू ने मुस्कुराकर कहा। चारों ने मिलकर एक पुराना जादुई महल खोज निकाला। महल के अंदर था दिल का खजाना, एक शीशा जो दिखाता है तुम्हारे दिल की असली रोशनी। जैसे ही सिंड्रेला ने खुद को उस शीशे में देखा, उसे समझ आया, उसकी असली ताकत उसके दिल में है। सारा जादू उसी के अंदर था। जाते जाते सिंड्रेला बोली, तुम तीनों मेरे सबसे अच्छे दोस्त बन गए हो। तुम्हारे बिना मैं कभी यहाँ तक नहीं पहुँच पाती। सिंड्रेला, ओ सिंड्रेला। घने जंगल के किनारे एक लड़की रहती थी जिसे दुनिया ने भुला दिया था, पर जंगल ने नहीं। वह पेड़ों, नदियों और जंगल के हर धड़कते दिल की भाषा बोलती थी। एक दिन जंगल ने धीरे से पुकारा, जीवन का हृदय गायब हो गया था। लेकिन ईर्ष्या एक क्रूर बेल होती है और उन्होंने उसे किस्मत की पुकार से दूर कैद कर दिया। पर सच्चे दोस्त हर बंदिश तोड़ देते हैं और उसके वफादार साथी उसकी मूक पुकार पर दौड़ पड़े। जंगल उसके दिल को पहचानता था और उसने अपनी प्राचीन राहें उसके लिए खोल दीं। जहाँ डर का राज था, वहाँ उसने एक स्पर्श से शांति फैला दी। सबसे भयानक जीवों को भी उसने अपने शांति के गीत से वश में कर लिया और वे उसके साहस के आगे नतमस्तक हो गए। तुम हो खास और तुम हो प्यारी। चांदी के वृक्ष की जड़ के पास जंगल ने उससे एक सवाल पूछा, जिसे केवल निर्मल आत्मा ही उत्तर दे सकती थी। जंगल के शांत हृदय में उसने उसे पाया, न ताकत से बल्कि प्रेम से। जीवन हर पत्ते और पत्थर में दौड़ पड़ा जब उसके उज्जवल आत्मा ने फिर से जंगल को रोशन कर दिया।
फूलों और खुद जंगल की सांसों ने अपनी सच्ची रानी को ताज पहनाया। इस तरह दुनिया द्वारा भुलाई गई लड़की जंगल की आत्मा बन गई। सिंड्रेला जंगल की रानी। सिंड्रेला, ओ सिंड्रेला, सिंड्रेला, ओ सिंड्रेला। आंसुओं, जुल्म और थकावट से तंग आकर सिंड्रेला भाग निकली। वो जा पहुंची एक रहस्यमयी पन्ना जंगल में, जहां हर पत्ता कुछ जादुई फुसफुसाता था। झाड़ियों के बीच छुपा हुआ था एक सुनहरा विशाल ड्रैगन, घायल, थका हुआ। पर सिंड्रेला डरी नहीं, उसका दिल उसके डर से कहीं बड़ा था। जड़ी बूटियों और अपने नर्म हाथों से उसने ड्रैगन की मरहम पट्टी की। पहली बार किसी ने उस दैत्य के साथ करुणा दिखाई और उसका दिल पिघलने लगा। जैसे जैसे ड्रैगन ठीक हुआ, उनका रिश्ता गहराता गया। और एक दिन आकाश खुला और सिंड्रेला ने उड़ान भरी, आजाद, निडर और रोमांच से भरी हुई। पर सुख शांति ज्यादा दिन टिक ना सकी। उत्तर की पहाड़ियों से आए भयंकर गोब्लिन आग, नफरत और तबाही के साथ। जंगल कांप रहा था, पर सिंड्रेला नहीं। वो ड्रैगन की पीठ पर खड़ी हुई और चीखी, अब हम डरेंगे नहीं, हम बचाएंगे अपना घर। आकाश में आग बरसी, धरती थर्राई। सिंड्रेला और उसका सुनहरा ड्रैगन आसमान से बिजली की तरह गिरे, हर जीवन की रक्षा के लिए। जब आखिरी गोब्लिन गिरा, जंगल में फिर से सन्नाटा छा गया। दिल के पेड़ के नीचे उसे राजकुमारी नहीं, रक्षक का दर्जा मिला। सिंड्रेला, ओ सिंड्रेला। एक दिन सिंड्रेला एक गहरे जंगल में गई और वहां उसने देखा एक जादू भरा सफेद घोड़ा, जिसके पास थे चमकते पंख। लेकिन महल के सिपाही भी उस घोड़े के पीछे थे, उसे पकड़ने के लिए। मगर सिंड्रेला ने ठान लिया, वह उसे बचाएगी। तलवारों के सामने सिंड्रेला अकेली खड़ी थी, लेकिन उसका दिल बहादुरी से भरा हुआ था। तभी घोड़ा उड़ा, सिंड्रेला उसकी पीठ पर थी और दोनों ने जंगल के ऊपर से पहली जादू भरी उड़ान भरी। सिंड्रेला ने उसका नाम रखा नूर, और नूर ने पहली बार अपना सिर उसके कंधे पर रखा। एक नए रिश्ते की शुरुआत हुई। जब वह महल वापस आई, सिंड्रेला ने सबको बताया, दोस्ती से बढ़कर कुछ नहीं होता, ना डर न तलवार। तेरी किस्मत में है मेला, चुटकी में बदलेगी तेरी ये रात। आज भी जब भी आसमान में एक सफेद पंखों वाला घोड़ा दिखे, लोग कहते हैं सिंड्रेला अब भी उड़ान भर रही है। सिंड्रेला, ओ सिंड्रेला, तेरी किस्मत